हरिओम अवस्थी। हरिओम अवस्थी जी। अवस्थी जी, कैसे हुआ ये एक्सीडेंट? हम पीछे खड़े थे, गाड़ी ये काफ़ी दूरी पर गाड़ी खड़ी थी और इन्होंने गाड़ी बैक की तो हमने हारन भी बजाया, हारन बजाते रहे, हम चिल्लाते रहे लेकिन नहीं माना। तो ये जब बड़ी गाड़ी थोड़ी पीछे की ओर खसकी तो हमने सोचा ये रोक देगा, नहीं रोकी तो हम गाड़ी छोड़ के भाग खड़े हुए। तब भी ये खींचता चला के हम आगे जाके हमने कहा पीछे हमारी गाड़ी पूरी तोड़ दी, तब इसने जाके गाड़ी रोकी। नहीं, हम अभी जैसे न्यूज़ कवरेज करके आए हैं, मैंने देखा कि पीछे से जो गाड़ी गई है ये ओवर टाइप हो रहा था क्या? नहीं, गाड़ी ये खड़ी थी, ये फंसती हुई चली गई। एक दूसरी बस इधर से आ रही थी तो वो बस इधर से निकल गई, ये पीछे बैक करता चला गया पीछे से। पीछे बच्चे भी खड़े थे, बच गए बच्चे भी। ट्रक में पीछे कोई नंबर भी नहीं पड़ा है? ट्रक में पीछे नंबर हमने तो नहीं देखा है, लेकिन आगे पड़ा है। आगे नंबर पड़ा हुआ है। मैं कवरेज करके आया हूँ। जिस हिसाब से एक्सीडेंट हुआ है, बहुत बड़ा हादसा था ये। बड़ा, अगर हमारी जगह और कोई होता तो मर ही जाता। कोई छोटे बच्चे अगर होते तो गाड़ी बचाने का प्रयास। बाद में आपने उस ट्रक ड्राइवर से या ट्रक मालिक से कोई किसी तरह की बातचीत हुआ या नहीं हुआ? अभी ड्राइवर यहाँ बैठा हुआ है हमारे विद्यालय में यहीं, और अभी भी उनके मालिक आएंगे तो बातचीत होगी। अच्छा, अभी बातचीत नहीं हुआ। आप बताओ, क्या नाम है तुम्हारा? नाम क्या है तुम्हारा? काशीराम नाम है मेरा। काशीराम, कहाँ से हो? लगभग महोबा डिस्ट्रिक्ट से। हाँ, ये गाड़ी बानस से है। हाँ, बताइए, यहाँ से निकल रहे थे, किस कंडीशन में एक्सीडेंट हुआ है? सर हम लोग गाड़ी बैक कर रहे थे, ये पीछे से बाइक आई है। हाँ, तो ये नहीं संभाल पाए ना, हमने देखा ये पीछे से ये संभाल नहीं पाया और तुम भी नहीं संभाल रसीद देख लेते नहीं। हम तो खड़े थे वहाँ पे, लोगों से पूछ लो। पीछे से आई, पाए। ये हादसा हो गया था। देखिए, आप अभी ये बड़ा हादसा भी हो सकता था। अभी ये गाड़ी गई है, अभी ये बड़ा हादसा हो सकता था। फिर आपको पता है इस कंडीशन में ये नहीं देखा जाता कि बाइक कैसे चल रही है। आप बड़ी गाड़ी में चल रहे थे ना, तो फिर इस पर कोई सफाई देना चाहिए। गलती अपनी स्वीकार कर रहे हैं या नहीं कर रहे? वो तो गलती हमने उन्हीं स्वीकार कर लिया है। नहीं, गलती स्वीकार हो गई है, वही बोल रहे हैं कि ये नहीं बोलते फिर कि देखो नहीं तो सर जी हमने इनको नहीं देख पाया, पीछे में से सेंटर में शायद शीशा से नहीं देख पाया। शुरुआत से पीछे बैक करते समय खलासी को भेजना चाहिए। आपका एक कंडक्टर जो होता है, पहले आपको उसे भेजना चाहिए। बैक कर रहा है, गाड़ी रख सकती है। अच्छा, 11 में मोड़ होता है, कोई टर्न ओवर होता है, तो उसको देखते हैं ना, पीछे भी लोग आ रहे हैं, आगे से भी लोग आ रहे हैं। इतना तो आप लोग फास्ट, पता नहीं ऑल इंडिया के लोग चलना होता है, तभी होता है। तो इस तरह से अगर सर सेंटर में बीच में थी, इसके चलते नहीं बाइक देखिए। ग्रामीण अंचल है यहाँ पे, यहाँ से आप हाईवे टाइप की 9th में जो एडमिशन कराया हूँ काफ़ी हादसे इस तरह से और हो सकता है। हाँ, इन सारी चीज़ों को ध्यान रखें। चलो ठीक, बाद में बात करें। ठीक है, चलिए। नेपाल। हमारे इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें और सब लोगों के साथ शेयर करें। थैंक यू।